हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय जगन्नाथ। वेलकम बैक टू माय चैनल माय सिंपल लाइफस्टाइल ब्लॉग को। तो फ्रेंड्स, आज मु आपण मानक पई दीटा चटपटी रेसिपी लेके आसी। सी होची टमाटर चटनी और धनिया पत्रर चटनी। तो फास्ट मु टमाटर चटनीटा करके आपण मानक देखई दउची आ केमिति हबो आ कोन कोन नेची सेटा आपण मानक कहि दउची। तो एठी मु 10 रु 12टा खंडे टमाटर नेची आ ताकू दी फाळ करके रखी देची। गोटे पियाज नेची, 2टा रसुण नेची आ 4टा कंचा लंका नहीं। तो कंचा लंका आपण मैंने अधिक चाहिए भी नहीं पारे, कम भी नहीं पारे, आपण टेस्ट अनुसार। आठी देखु मु गोटे करी बसईदेली आ गोटे चामच ऑयल देदेली। ऑयल गरम है मुझे पियाज, कंचा लंका आ रसुण एगुड़ा सब देकी फ्राए करदेवी। तो फ्रेंड्स, या आम अधिक फ्राए करवानी। आई चटनीटा आपण मैंने करिकी फ्रिज रे बहुत दिन पर्यंत स्टोर करिकी रखी पारिबे। आउ जेतेबेले चाहिए डोसा, इडली, चकुली जो भी आपण मैंने चाहिए खाई पारिबे। आ बहुत टेस्ट लगे। आ देखंतु मोर एबे भल से भाजी हो गला। बेसी भाजबानी, एमती ही भाजबा। मु आ गोटे प्लेट को ताको बाहर कर दूची और ठंडा होगा दूची। तो सही कड़ई रे ही मु आउ थरे नहीं गली अल्प टिके ऑयल, गोटे चामच ही ऑयल नहीं गली। आ सेथिरे मु सब टमाटर जाक दे दूची। तो टमाटर जाक माने 2 पट जाक मु भल भाव में फ्राए करदेवी। आउ ताको घोड़ेबेनी, घोड़िले पानी बाहरी पड़े तो सी भल लगे। तो न घोड़ेकी ही आम से गुड़ाक फ्राए करदेबा। तो 2 पट जाक मु देखु गोटे पट हो गला। मु आउ गोटे पट भी एबे फ्राए कर दूची। तापर मु ताको बाहर करके रखिदेवी। एबे तो टमाटर सीजनटा आम मैंने एमती करिकी खाइले भल लगे। तो मामा को भी बहुत पसंद। आपण मैंने घर निश्चय ट्राए करेंगे। आ मते केमिति लागिला कमेंट्स करी फ्रेंड्स निश्चय कहिबे। तो देखो मोर 2 पट जाक हो गला। एबे मु सेथिरे कंचा लंका, पियाज, टमाटर सबको देकी भल भाव में मिक्स करदेवी। अल्प क्वांटिटी रही फ्रेंड्स, एकाथरे भाजिले भी हम, किंतु मु अधिक नहीं से मो 2 थर भाजिले। आ देखो मुझे प्लेट को काटदेली। या पूरा ठंडा होगा देवा। तो ठंडा है ही ग्राइंडिंग करेंगे, ना फाटी जाए। मोर भी गोटे प्रॉब्लम होता। तो देखो मोर ए पूरा ठंडा हो गला। ताकू मुझे ग्राइंडर जार दे दूची। आकु भल भाव में ग्राइंडिंग करके आपण मानक देखा केमिति से स्वाद अनुसार लुण भी ए टाइम ही देदेवी। तो देखो मुझे लुण भी देदेली। आउ फ्रेंड्स, या पर मु धनिया पत्र चटनी भी आपण मानक सहित शेयर करी। आ देखु मुझे ग्राइंड कराला आपण मानक देखा केमिति होइछि। तो वाओ, टेस्टी टेस्टी टमाटर चटनी रेडी। तो आपको आपण मैंने जो थे भी चाहिए खाई पारे। तो फ्रेंड्स, चलतु एबे धनिया पत्र चटनी करवा। आगे मु पूरा फ्रेश धनिया पत्र नहीं आकु मुझे काटी दूची। कैंची द्वारा ही मुझे काटी दूची, मत इजी लगे। तो ताकू पूरा काटला परे से कौन कौन पड़ो मुझे कहीदेवी। आपण मैंने देखु फ्रेंड्स, आम धनिया चटनी आज तैयारी करवा। से मुझे धनिया पत्र, अल्प चीनी, अल्प जीरा, आ स्वाद अनुसार लुण, अल्प टिके अदा, 2टा कंचा लंका, 6 कला रसुण आ दही, एति नहीं आज धनिया चटनी प्रस्तुत करी। तो गोटे ग्राइंडर जार आम गुड़ा सब पकईकि फास्ट मिक्स करदे। तापर ग्राइंडिंग कर। तो मुझे ग्राइंडर जार सब गुड़ाक देदेली। धनिया पत्र, कंचा लंका, जीरा, चीनी, लुण, अदा, रसुण जहाँ देती। तो मुझे करुँची से आपण मानक सहित शेयर कर दूची। आपण मानक केमिति लगिला मते कमेंट्स करी निश्चय कहे। आज वीडियो मुझे फ्रेंड्स एंड कर दूची। या पर देखेबी ग्राइंडिंग कला पर केमिति हेइची। आपण मानक केमिति लगिला मते कमेंट्स करी कहे। आ जो माने मो वीडियो रे नुआ अछंती से माने सब्सक्राइब कर देबे। तो एठी मु दही देदेली। दही देदेले यार टेस्ट बहुत भल लगे। तो सब्सक्राइब कला पर बेल आइकन को प्रेस करदेवे। तापर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करदेवे ताकि नुआ वीडियो देले आपण मानक नोटिफिकेशन पहुँची जीव। तो फ्रेंड्स, देखो मोर धनिया पत्र चटनी होगी रेडी होगा। आ 2टा जाक चटनी रेसिपी आपण मानक केमिति लागिला मते कहिबे। तो रहूची फ्रेंड्स, नमस्कार, बाय बाय।